দেখুন, ওটা তো অ্যাজ পার দ্য ডিসিশন যেটা আমাদের কলকাতা এবং হাওড়া বডিজদের মধ্যে এখন আপাতত যে ডিসিশন হয়েছে কি আমরা নির্বাচন লড়ব, এবং এখন কত বডিজে লড়ব, এমনিতে আমরা ক্যালকাটা মিউনিসিপ্যালিটির মধ্যে 35 সিটসের একটা ফোকাস নিয়ে চলছি, তার মধ্যে আমরা কত সিট লড়ব সেটা এখনও আমরা মিডিয়ার সামনে বলছি না। কেন, যখন আমাদের ক্যালকাটা বডি যখন এটাকে অ্যাপ্রুভ করবে আর তখনই আমরা ওটা ডিক্লেয়ার করবো, যখন আমরা ক্যান্ডিডেটের নামগুলো ডিক্লেয়ার করবো। ইন দ্য সেম ওয়ে আমরা হাওড়া মিউনিসিপ্যালিটির জন্যেও আমরা 15 সিটসের একটা ফোকাস নিয়েছি, তার মধ্যে আমরা কত সিটস লড়ব সেটা আবার আমরা আমাদের অ্যাজ এ পার্টি আমরা কত সিটস লড়ব সেটা আমরা এটা আমরা পরে আপনাদেরকে জানাবো। দেখুন, আমাদের পলিটিক্সটা হচ্ছে ব্যাকওয়ার্ড কমিউনিটিজের পলিটিক্স, বহুজন পলিটিক্স যাকে বলে, এসসি এসটি ওবিসি এন্ড মাইনরিটিস। অবশ্য মাইনরিটি কনসেন্ট্রেটেড এরিয়াজে যেমন আমরা ফোকাস করব, ঠিক সেভাবে মাইনরিটিসরা যে একলা শুধু ওই এরিয়াতে থাকছে সেটা তো না, বিশেষ করে আমরা যেটা দেখছি কি মাইনরিটি এরিয়াজ অ্যান্ড দ্য ব্যাকওয়ার্ড কমিউনিটিস যেমন দলিতস, তারা একসঙ্গে বসবাস করছে। তো আমাদের ফোকাসটা হচ্ছে ইন দ্য ব্যাকওয়ার্ড কমিউনিটিস এরিয়াস। কোন কোন ওয়ার্ডগুলোকে টার্গেট করছেন কলকাতা? যেটা আপনাকে বললাম কি ওই ইনফরমেশনটা যখনই আমরা দেব, যখন আমরা ক্যান্ডিডেট লিস্টটা প্রকাশ করব। গতকাল আইএসএফও তারা পৌরসভা নির্বাচনে কলকাতায় লড়বে বলে ঘোষণা করেছেন, তাদের সঙ্গে কি আপনাদের কোনো জোট হচ্ছে? আইএসএফ যেটা শুনেছি কি ওনাদের সংযুক্ত মোর্চার থেকে মনে হয় জোটটা ভেঙে গেছে। আপনারা জানেন ব্যারিস্টার আসাদুদ্দিন ওয়েসি সাহেব 3 জানুয়ারিতে উনি ফুরফুরাত গিয়েছিলেন, পিজাদা আব্বাস সিদ্দিকি সাহেবের সঙ্গে কথা বললেন। ওনার ব্যারিস্টার আসাদুদ্দিন ওয়েসি সাহেবের একটা যে চিন্তাভাবনা ছিল কি একটা বহুজন ফ্রন্ট, ব্যাকওয়ার্ড কমিউনিটিজের একটা পলিটিক্যাল ফ্রন্ট সামনে আসুক, আর ওটাকে ফলো করে মিস্টার মামন মিশ্রাম অব দ্য বামসেফ উনিও এসেছিলেন। আমরা আমাদের আইডিওলজিতে আমরা আমরা অন পাথ অব দ্য আইডিওলজি আছি, যে কোনো লাইক মাইন্ডেড পলিটিক্যাল পার্টির সঙ্গে আমরা অ্যালায়েন্স করতে ওপেন। কিন্তু আপনি যে বিশেষ রাজনৈতিক দলের নাম নিয়েছেন, এখনও ওই দল থেকে আমাদের কাছে কোনো রকমের ওরকম কমিউনিকেশন আসেনি। আমরা তো দাবিগুলো বললাম কি যে দাবিগুলো আমরা আরম্ভতে বললাম সেই দাবির উপরেই আমাদের ইলেকশনটা লড়বো। তার মধ্যে উর্দু ল্যাঙ্গুয়েজ আসছে, উর্দু ল্যাঙ্গুয়েজকে সেকেন্ড ল্যাঙ্গুয়েজ স্ট্যাটাস যেটা মুখ্যমন্ত্রী প্রমিস করেছিলেন, এখনও উর্দু ল্যাঙ্গুয়েজে কোনো চাকরির নোটিফিকেশান বেরোচ্ছে না, কোনো চাকরি বসার উর্দু ল্যাঙ্গুয়েজে লেখার কোনো অপশন দেওয়া হচ্ছে না। সেকেন্ড আমরা আরবান এমপ্লয়মেন্টের কথা বলেছি, রোজগার যেটাকে বলা হয়। থার্ড আমরা বলেছি লোকাল ইস্যুজ অফ ওয়াটার লগিং, যেটা একটা মেজর ক্রাইসিস ইস্যুজ এসছে। ফোর্থ আমরা বলেছি যে মাইনরিটি কমিউনিটির থেকে, দলিত কমিউনিটির থেকে যে ল্যাঙ্গুইশিং ইন জেলস, বিশেষ করে কলকাতা মিউনিসিপ্যালিটি অ্যান্ড হাওড়ার মধ্যে একটা বিরাট বড় অংশ যারা জেলের মধ্যে আছে, তাদের চার্জশিট হয়নি, তাদের এগেনস্টে তাদের নিজেদের ইনভেস্টিগেশন কমপ্লিট করে যত জলদি পারে তাদেরকে রিলিজ করা হোক। ফিফথ আমরা যেটা বলেছিলাম সেটা হচ্ছে ডকুমেন্টেশন প্রসেস, কেন এখন এনপিআর উইথ দ্য সেন্সাস যদি হয়, মাইনরিটি কমিউনিটিদের মধ্যে একটা আতঙ্ক রয়েছে কি ওদের বার্থ সার্টিফিকেটের নাম ভুল স্পেলিং করা হয়েছে, এইসব জিনিসগুলো ওরা বারবার কর্পোরেশনে যাচ্ছে, ওদের পায়ের চটি ছিঁড়ে যাচ্ছে কিন্তু তারা কোনো রকমের ওখান থেকে কোনো রকমের সমাধান পাচ্ছে না। ডকুমেন্টেশন প্রসেসকে আমরা আরও ফাস্ট আর আরও স্পিডি করব। সিক্সথ একটা ইস্যু যেটা আপনাদের সামনে নিয়ে আসতে ওই সময় আমার মিস হয়ে গেছিলো, সেটা হচ্ছে ওয়াকাফের যে কারাপশন, হিউজ ওয়াকাফ প্রপার্টিজ আছে, লক্ষ লক্ষ কোটি টাকার ওয়াকাফ সম্পত্তি রয়েছে আপনার হাওড়া মিউনিসিপ্যালিটি এবং কলকাতার মিউনিসিপ্যালিটির আন্ডারে। ওই ওয়াকাফ প্রপার্টিজকে উদ্ধার করার জন্যে কর্পোরেশন যে যে আইনি রেকর্ডস ডিপার্টমেন্ট থেকে ডকুমেন্টেশন প্রসেস থেকে আমরা ওয়াকাফ বোর্ডের সঙ্গে আমরা কোঅপারেট করে যত বেশি ওয়াকাফ প্রপার্টিজকে আমরা মিসম্যানেজমেন্ট থেকে বাঁচাতে পারি সেটা আমরা বাঁচাবো। ফিরাদ হাকিমের দাবি কলকাতাকে সুন্দরভাবে নতুন রূপে সাজিয়েছে, সেখানে আপনাদের আবার কি প্রয়োজনীয়তা পড়েছে? দেখুন, যদি ওয়াটার লগিং যদি নতুন রূপ হয় তবে আমি একমত ওনার সঙ্গে, আর একজন বলেছিলেন লন্ডন হবে, আমার কলকাতা কলকাতাটাই হোক, আমার দাবি থাকলো কি আমার কলকাতা কলকাতাই হোক। बताया गया कि कांग्रेस और सीपीएम के प्रेशर के वजह से आप लोग को लिया नहीं जा रहा है, या वो अलायंस और वो जो बैकवर्ड कम्युनिटीज फ्रंट जो हम लोग सोचे थे उसको जब ब्रेकअप हो गया उस फ्रंट का, जब उसको चेंज कर दिया गया फॉर्मेट, तो बस लोगों को ये एक आवाज़ देने के लिए, बिकॉज ये लास्ट मोमेंट था, हम लोग 5 सीट्स पे लड़े सिर्फ लोगों को ये दिलासा दिलाने के लिए कि हम लोग बंगाल के सरजमीन के सियासी मैदान में है, वी आर नॉट गोइंग अवे। और कलकत्ता और दिगर इलाकों से एक दानिश्वरों का तबका का भी बहुत बड़ा प्रेशर था
क्योंकि MIM का कोई अलायंस नहीं हुआ उस वक्त में, जो अलायंस बनने वाला था वो भी टूट गया, जिस वजह से सेक्युलर पार्टीज को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, BJP को हराने के लिए, क्योंकि वो बहुत सेंसिटिव इलेक्शन था, हम लोग एक बहुत बड़ा कुर्बानी दिए, बहुत सीट्स में जहां MIM बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकता था, सिर्फ महज और महज BJP को हराने के लिए हम लोग कॉन्टेस्ट नहीं किए। एक सवाल आपसे मेरा कि आप बोले थे खिदिकपुर में वाटर लॉगिंग की समस्या है, लेकिन हाल ही में फिराद हकीम साहब ने वहां पर वाटर रिजर्वर का इनॉग्रेशन किया, जिसका बजट उन्होंने बताया 43 करोड़, और एक और रिजर्वर बनाने की बात कही उन्होंने नवाब अली पार्क में, तो वहां पे वाटर लॉगिंग की समस्या पे तो लड़ रहे हैं वो, इस विषय में आप क्या कहेंगे? अगर इतना साल देखिए, बात ऐसा है ना कि ममता बनर्जी ने उर्दू को रिजर्वेशन देने का बात की 2011 में, तो उनकी इस बात को फिराद साहब की मैं इसी तर्ज पर लेता हूँ। दूसरी बात है, ममता बनर्जी ने मैनिफेस्टो में कहा था कि मुर्शिदाबाद में हम लोग यूनिवर्सिटी बनाएंगे, विश्वविद्यालय बनाएंगे, तो फिराद हकीम साहब की इस बात को मैं इसी बात से लेता हूँ। तो ये सिर्फ और सिर्फ देखने की बोलने की बातें हैं। अगर अगर फिराद हकीम साहब 11 साल से यहाँ पर, 10 साल से यहाँ ममता की हुकूमत है, TMC गवर्नमेंट है, और आप सबसे करीब हैं, फिराद हकीम साहब सबसे करीब हैं, मतलब अगर कोई अगर एक चेहरा है उनके साथ दिखता तो वो फिराद हकीम साहब है, तो उसके बाद 10 साल उनको ये बात बोलने में लगा। क्यों पता है क्यों लगा? क्योंकि CM का इलेक्शन था और वहां पूरा पानी भरा हुआ था, इसीलिए लगा ये बात बोलने में उनको, उन्होंने ये बात कही। तो वादे बहुत सारे होते हैं, मैनिफेस्टो का 2006 का भी देखिएगा, इनका 2011 का भी देखिएगा, तो आपको समझ में आएगा। इलेक्शन आते ही MIM का जो प्रोसेस जो होता है वो बंगाल में छा जाता है, ऐसा क्यों? क्या आप लोग यहाँ के गवर्नमेंट को डैमेज करने की कोशिश कर रहे हैं? देखिए मैडम, हम लोग इलेक्शन हम लोग एक तो सियासी पार्टी है, तो सियासी पार्टी इलेक्शन में इलेक्शन लड़ेंगे, हमारे पास कोई ऑप्शन तो है नहीं, और कोई विकल्प तो बताइए, हम वो विकल्प अपनाएंगे। हमारे पास विकल्प है, इलेक्शन में एक सियासी पार्टी है, सच्ची जमात है, अपनी जमीन तलाश कर रहे हैं हम, किसी को डैमेज। अब आप बताइए मुझे, 1998 में जब तृणमूल पार्टी बनी थी तो उसने किसको डैमेज दिया था? ममता बनर्जी तो हाथ वाला BJP को यहाँ पे लेके आए थे, NDM अलायंस में थी, तो किसको नुकसान हुआ था? तो आप जब काम करते हैं, अवाम के लिए काम करते हैं, अवाम फैसला करेगी आप किसको नुकसान किसको फायदा दे रहे हैं। हम तो अवाम के लिए काम करने के लिए आए, और हम एक सियासी जमात है, हम इलेक्शन लड़ने के लिए आए, हर जगह इलेक्शन लड़ रहे हैं, यहाँ भी लड़ेंगे। ये सवाल कि आपका कि इलेक्शन लड़ने में आ रहे हैं, तो ऐसा तो ये सवाल तो बेबुनियाद है आपका, इलेक्शन लड़ना ही हमें। देखिए मैं इस बात पे एक लाइन जोड़ना चाहता हूँ कि MIM जो है तेलंगाना में अभी स्टेट रजिस्टर्ड पार्टी है और बिहार में स्टेट रजिस्टर्ड पार्टी है। महाराष्ट्र में AIMIM का 2 MLAs है और 1 MP है और बहुत काउंसलर्स है। गुजरात में बहुत काउंसलर्स है, कर्नाटका में वेरियस बॉडीज में बहुत काउंसलर्स है। तो MIM इज ऑन कोर्स टू बिकम अ राष्ट्रीय पार्टी, नेशनल पार्टी। एक और रियासत में अगर AIMIM का 3 से ज़्यादा MLAs निकलता है या 6% वोट मिलता है, वो नेशनल पार्टी बन जाएंगे, जो बहुत ही कम पार्टीज को ये चीज़ ये है। तो अगर हमारे यहाँ की जो रूलिंग पार्टी स्टेट का, अगर वो गोवा में जाके लड़ सकती है, अगर त्रिपुरा में जाके लड़ सकता है, तो AIMIM जो एक नेशनल पार्टी का बहुत ही करीब आ चुका है, वो क्यों नहीं बंगाल जो AIMIM का जमीन है यहाँ पर क्यों नहीं वो इलेक्शन लड़ सकता? और AIMIM का जो सियासत है वो किसी को डैमेज करने का सियासत नहीं है। पॉलिटिकली आइडियोलॉजिकली हम लोग BJP से टोटली अपोज्ड है, RSS के आइडियोलॉजी से हम लोग अपोज्ड है, लेकिन जहां तक दूसरी पार्टी पॉलिटिकल पार्टीज का सवाल है, हम लोग किसी को डैमेज करने की सियासत नहीं करते। आप जानते हैं तेलंगाना में AIMIM का पॉलिटिक्स TRS को एक तरीके से सपोर्ट करता है वहां का सेक्युलर गवर्नमेंट को रहने में, और हम लोग का सियासत है बैकवर्ड कम्युनिटीज का एक मिनिमम रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, ये हमारी सियासत। यानी आपका ये जुबानी है, लेकिन अब तक यहाँ रजिस्टर नहीं हुआ आपका, ये इनके यहाँ पे ना कोई प्रेसिडेंट बने ना सेक्रेटरी बने, तो कैसे भरोसा कर ले बंगाल की आवाम आप पर? क्योंकि बंगाल की आवाम का ये जहन बन चुका है कि हम बैरूनी बाहर के लोगों को वोट नहीं देंगे, हम यही के लोगों को वोट देंगे। तो क्या गारंटी है कि अवैसी साहब की पार्टी जो बाहर की पार्टी है उनको यहाँ की जो है आवाम जो वोट दें? देखिए AIMIM जो है इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड पार्टी है, और इलेक्शन कमीशन जो है वो दिल्ली में है, जो मेरा मुल्क का मरकज है, कैपिटल है। तो तो इंडिया में कोई भी बाहर का कोई भी अंदर का नहीं होता है। और जहां तक आप अंदर का पार्टी का बात करते हैं, हम आपको मिसाल में तृणमूल कांग्रेस लेते हैं। तृणमूल कांग्रेस वोट लेता है बंगाल का, राज्यसभा मेंबर्स करता है गोवा का,
राज्यसभा मेंबर्स करता है आसाम का, तो बाहरी लोग को बंगाल का सियासत में कौन ला रहा है, AIMIM ला रहा है या तृणमूल कांग्रेस ला रहा है? तृणमूल कांग्रेस अगर गोवा में जाकर लड़ सकता है, तृणमूल कांग्रेस अगर त्रिपुरा में जाकर लड़ सकता है, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन मगरी बंगाल में भी लड़ सकती है। हमारा बॉडीज, जहां तक तृणमूल का सवाल है, तृणमूल में एक बंगला में कहावत है, एकटाई पोस्ट बाकी सब लैम्प पोस्ट, किंतु MIA में उल्टा ना। MIA में जब जिसको पोस्ट दिया जाता है उसको वो वजन के साथ दिया जा सकता है, एक डिसीजन मेकिंग प्रोसीडियर में दिया जाता है। हमारा दो जोनल कमिटीज बना है, हमारा अभी तक 20 डिस्ट्रिक्ट कमिटीज बना है, एक मेंबरशिप ड्राइव चल रहा है, एक कायदा की तरह हम लोग स्टेट बॉडी बनाएंगे। ये नहीं कि कल कोई तृणमूल ऑफिस जैसा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बाहर का एक आदमी को ओवरनाइट राज्यसभा का मेंबरशिप दे देते, वैसा MIA का पॉलिटिक्स नहीं है। दूसरा बात, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के जो सुप्रीमो है बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, उनका जो बात है, उनका जो जहन है और हमारा जो जहन है, वो है हिंदुस्तान का नेशनलिज्म और हिंदुस्तान का यूनिटी को स्ट्रेंथन करना। और यहाँ पे अगर हम नैरो रीजनलिज्म लेके आए, हम लोग उसके मुखालिफत करते हैं, क्योंकि नैरो रीजनलिज्म मुल्क के प्रोग्रेस के लिए, उसके बेहतरी के लिए नहीं है।